यहां के एक फैमिली में भावी को खुद के देवर से प्यार हो गया जिसके बाद फैमिली को तूटने से बचाने के लिए बड़े भाई ने दोनों की शादी करा दी शादी के बाद बड़े भाई ने दोनों को हैपी मैरेड लाइफ कहा और फिर गाउंग छोड़ने का फैसला कर लिया इस दोरान उसने अपनी दो साल की बेटी को भी दोनों को सौब दिया उधर शादी के बाद मा ने अपनी बेटी को कहा कि चान चाही अब तुम्हारे पापा है तीस साल के पवन गोस्वामी की पत्नी प्रियंका गोस्वामी अपने देवर साजन गोस्वामी को दिल दे बैठी थी दोनों में दो साल से प्रेम चल रहा था दोनों ने गाउंव और समाज से बगावक कर शादी करने को ठान ली थी इस बात की जानकारी पवन्द गुस्वामी को जब मिली थब उसने पत्नी की इच्छा का समान करते हुए शादी पर अपनी रजामन्दी दे दी पवन्द को अपनी पत्नी प्रियंका से इतना प्यार था कि वे उसका दिल नहीं तोड़ना चाहता था इसके बाद गुरुवार को गाओं के ही एक आश्रम में फैमिली मेंबर्स और गावालों की मौझूदगी में देवर भाभी ने साथ फेरे लिए झाल